ओहो गाइस, ये कैसा खतरनाक सा सपना था। मुझको लगा कि ग्रैनी के घर में ट्रेन आ गई है, मगर ये तो देखो, यहाँ तो इतने सारे हथियार आ गए हैं। तो क्या लूं? हाँ, जल्दी से इस शॉटगन को ले लेती है गाइस, और चलो अब जाकर ढूंढते हैं अपनी ट्रेन को। अरे कहाँ है ट्रेन? गाइस, ट्रेन तो नहीं मिलेगी, पहले ग्रैनी को बुलाते हैं। मुझे बुलाया और लो मैं आ गई तुझे डंडा मारने। अरे ग्रैनी, डंडा बाद में मारना, लेकिन पहले मुझको ये बताओ कि तुम्हारी ट्रेन कहाँ है? कौन सी ट्रेन? तुझे कैसे पता कि मेरे पास ट्रेन है? ओहो, मुझे नहीं, अब तो सबको पता है, क्योंकि ये वीडियो लीक हो गई है और अब मैं तुमको भी लीक कर दूंगा। नल्ले, तेरी गोली तो